ਅੱਜ ਭੁਲੱਥ ਵਿੱਚ ਮੁੱਖ ਮਸਲੇ ਨਾ ਹੱਲ ਹੋਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸੁਖਪਾਲ ਖਰਾਈ ਨੇ ਹਲਕਾ ਭੁਲੱਥ ਦੇ ਦਰਜਾ ਬਦਰਜਾ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚੋਂ ਆਈ ਹੋਈ ਕਰੀਮ ਪਹਿਲਾਂ ਫਤਿਹ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਭ ਦਾ ਮਸ਼ਕੂਰ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਸੁਨੇਹੇ 'ਤੇ, ਜਿਹੜਾ ਚੀਦਾ ਚੀਦਾ ਵਿਅਕਤੀ ਆ ਪਿੰਡਾਂ ਦਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਮਝਦਾਰ ਸੂਝਵਾਨ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਿਆਸੀ ਮਾਹੌਲ ਨੂੰ ਸਮਝਦੇ, ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਭੁਲੱਥ ਵਿਖੇ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਇਸ ਧਰਨੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਦੋਸਤੋ, ਗੱਲ ਇਹ ਹੈਗੀ ਆ ਕਿ ਪਿਛਲੇ 25 ਸਾਲ ਤੋਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਾ ਬਸ ਇਹੀ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ ਕਿ ਭੁਲੱਥ ਨੂੰ ਦਬਾ ਦਿਓ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ। ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਉੱਠਦੀ ਆ, ਇਸ ਨੂੰ ਨੱਪ ਕੇ ਰੱਖੋ, ਇਹਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਧਮਕਾ ਕੇ ਰੱਖੋ, ਇਹਦੇ ਦੇ ਪਰਚੇ ਦਰਜ ਕਰਕੇ ਰੱਖੋ, ਭੁਲੱਥ ਦਾ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਾ ਹੋਣ ਦਿਓ ਸਾਰੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਾ। ਮਗਰਲੀਆਂ 25 ਸਾਲਾਂ ਦੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦਾ ਬਸ ਇਹੀ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਵਾ। ਅਤੇ ਜੇ ਮਗਰਲੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋਈਆਂ, ਮਗਰਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਧੱਕੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਫਤਵਾ ਦਿੱਤਾ ਵਾ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੋਕਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਥੋਂ ਲੱਭ ਲਓਗੇ ਤੁਸੀਂ? ਮੈਂ ਬੋਕਰ ਨੂੰ, ਭਗਵੰਤ ਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜੇ ਤੈਨੂੰ ਕੋਈ ਤਕਲੀਫ ਆ, ਖੈਰਾ ਖੜਾ ਵਾ, ਇੱਕ ਪਰਚਾ ਛੱਡ ਕੇ 10 ਪਰਚੇ ਕਰ, ਪਰ ਸਾਡੇ ਵਰਕਰਾਂ ਨੂੰ ਜੇ ਤੰਗ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਦੇ ਖੜੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੈਨੂੰ ਖੈਰਾ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇਗਾ। ਔਰ ਕਿਸੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੋਈ ਧੱਕਾ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਔਰ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਪਰਚਿਆਂ ਦੀ ਦਾਸਤਾਨ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਲਈ ਕੋਈ ਨਵੀਂ ਨਹੀਂ ਗੀ। ਭਗਵੰਤ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹਲੇ ਜੰਮਿਆ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਜਦੋਂ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਿਜ਼ਾਮ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਜਿਹੜੀ ਸਟੇਟ ਨੇ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਾਜਿਸ਼ਾਂ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਪਿਛਲੇ 50 ਸਾਲ ਤੋਂ ਇਸ ਇਲਾਕੇ, ਇਸ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਾਤਾਰ ਲੜੇ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਲਫਜ਼ੀ ਲੜਨਾ, ਇੱਕ ਹੁੰਦਾ ਵਾ ਉਸ ਲੜਾਈ ਨੂੰ ਅੰਜਾਮ ਤੱਕ ਲਿਜਾਣਾ। ਔਰ ਇਸੇ ਹੀ ਵਿਰੋਧ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਪਿਤਾ ਜੀ ਸਵਰਗਵਾਸੀ ਸਰਦਾਰ ਸੁਖਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਦੇਸ਼ ਦੀਆਂ ਦੂਰ ਦੁਰਾਡੀ ਜੇਲ੍ਹਾਂ 'ਚ, ਉਸ ਵਕਤ ਨੈਸ਼ਨਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਐਕਟ NSA ਮੀਸਾ ਐਮਰਜੈਂਸੀ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਮੇਨਟੇਨੈਂਸ ਆਫ ਇੰਟਰਨਲ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਐਕਟ, ਫਰਜ਼ੀ ਐਕਟ, ਟਾਡਾ ਯੁਆਪਾ ਵਰਗੇ ਲਾ ਕੇ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਚੱਕ ਕੇ ਇੱਥੋਂ, ਅਤੇ ਕਦੀ ਉੜੀਸਾ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ, ਕਦੀ ਹਜ਼ਾਰੀਬਾਗ ਬਿਹਾਰ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ, ਕਦੀ ਅਗਰਤਲਾ ਤ੍ਰਿਪੁਰਾ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ, ਕਦੀ ਕਿਉਂਝਰ ਉੜੀਸਾ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ, ਫਤਿਹਪੁਰ ਸੀਕਰੀ UP ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ, ਤਿਹਾੜ ਦਿੱਲੀ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ, ਅੰਬਾਲੇ ਦੀ ਜੇਲ੍ਹ ਵਿੱਚ, ਦਿੱਲੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ, ਸੋਰੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਦੀ ਬੁੜੈਲ ਜੇਲ੍ਹ 'ਚ, ਪੰਜਾਬ ਦੀਆਂ ਕਪੂਰਥਲਾ, ਜਲੰਧਰ, ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ, ਪਟਿਆਲਾ, ਸੰਗਰੂਰ ਦੀਆਂ ਜੇਲ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਜ਼ਰਬੰਦ ਕੀਤਾ ਰੱਖਿਆ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਸਿਰ ਨਹੀਂ ਚੁਕਾਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸ਼ਕਤੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਇੱਥੋਂ ਲਿਖ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਵਿੱਦਿਆ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਉਂਦੇ ਰਹੇ ਹੋ। ਇਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਤਾੜੀ ਭੁਲੱਥ ਲਈ ਮਾਰੋ। ਹੁਣ ਕੀ ਹੋਇਆ ਇਸ ਇਲੈਕਸ਼ਨ 'ਚ? ਐਨ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਇੱਕ ED ਨੇ ਮੁਕੱਦਮਾ ਘੜਿਆ। ਮੁਕੱਦਮਾ ਕਿਹੜਾ ਘੜਿਆ ਗਿਆ ਦੋਸਤੋ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਕਿਹਦੀ ਕਰਾ ਦਿੰਦਾ। ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ED ਨੇ ਮੁਕੱਦਮਾ ਚੱਕਿਆ, ਜਿਹੜਾ 2017 'ਚ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਲੀਡਰ ਆਫ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸੀਗਾ, ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇੱਦਾਂ ਨਾ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਜੀ, ਗਲਤ ਗੱਲ ਆ। ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਲੀਡਰ ਆਫ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ ਸੀਗਾ, ਉਦੋਂ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਉਸ ਵਕਤ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰੇਤ ਮਾਫੀਆ ਸੀ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਮੁੱਛੜ ਜਿਹਾ, ਉਸ ਰੇਤ ਮਾਫੀਆ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਚੱਕੀ, 8 ਮਹੀਨੇ ਲੜਾਈ ਲੜ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਕੱਢਣਾ ਪਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉਹਦੇ 'ਚੋਂ ਵਜ਼ਾਰਤ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਬਾਹਰ ਮਾਰਿਆ ਕੰਨੋਂ ਫੜ ਕੇ। ਉਸ ਨੇ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਸਾਜਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਫਾਜ਼ਿਲਕਾ ਦੀ ਅਦਾਲਤ ਵਿੱਚ ਮਨ ਘੜਤ ਝੂਠਾ, ਉੱਥੋਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਜੱਜ ਬੋਗਸ, ਕਰਪਟ, ਸ਼ਰਾਬੀ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਤਲਬ ਕਰ ਲਿਆ ਜੀ, ਔਰ ਉਹਦੇ ਕਹਿਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਲਾਫ ਉਹ ਮੁਕੱਦਮਾ ਦਰਜ ਕਰਤਾ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸੁਪਰੀਮ ਕੋਰਟ ਤੱਕ ਇਕੱਲਾ ਲੜਿਆ, ਮੁਕੱਦਮਾ ਰੇਤਾ ਦਾ ਲੜਿਆ ਮੈਂ ਬਤੌਰ ਲੀਡਰ ਆਫ ਆਪੋਜੀਸ਼ਨ, ਬੋਕਰ ਕਰਕੇ, ਬੋਕਰ ਪਿੱਛੋਂ ਭੱਜ ਗਈ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਪਿੱਠ ਵਿੱਚ ਛੁਰਾ ਮਾਰਿਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਸਕੱਤਰ ਸੀਗਾ ਪੰਕਜ ਗੁਪਤਾ, ਇਹ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦਾ ਇੱਕ ਐਵੇਂ ਚੇਲਾ ਚਾਪਟਾ ਆ ਛੋਟੇ ਪੱਧਰ ਦਾ। ED ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਬਿਆਨ ਲਈ ਬੁਲਾਇਆ ਕਿ ਦੱਸ ਕਿ ਸੁਖਪਾਲ ਸਿੰਘ ਖਹਿਰਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਜਿਹੜੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਹੈ, ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ? ਇਹਨਾਂ ਬੇਵਕੂਫਾਂ ਨੇ ਬਜਾਏ ਮੇਰੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰਨ ਦੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਲੜਿਆ ਪਾਰਟੀ ਲਈ ਸੀਗਾ,
मेरी कोई जाति लड़ाई नहीं सी, पंजाब के लोगों ने लड़िया सीगा। इन्हां पंकज गुप्ते तो बयान दवाया केजरीवाल ने कि खैरे नूं अंदर कराने वास्ते कह दे कि इस बंदे ने इहदा कसूर खैरे दा वा, इहदे खिलाफ कार्रवाई की। इन्होंने सरकार का साथ दिता, ईडी का साथ दिता मेरे वीरो, ते ईडी ने एन इलेक्शन तो पहला एक बार फिर खैरे नूं मुका दिओ पंजाब दे विच्चों। दो महीने नवंबर दे विच इलेक्शन आ तो दो ढाई महीने पहला मैनू गिरफ्तार किया, तुहानूं सारे केस का पता वा चंगी तरह ना, और फिर हंकार ना समझो तुहाडे सिर ते जो कुछ भी मैं जिंदगी कर रहा भराओ तुहाडे सिर ते ते पंजाब दे लोकां दे सिर ते कर रहा। मैं उन्हूं पूरा टिका के ईडी का जवाब देता, कोई दिता नहीं गा। जो ईडी किसी ने रेड कर दी, नोट करो गल, लोगों के बुल जोड़े सिल जाते हैं क्योंकि उन्होंने डर लगता कि जे बोले तो ईडी दोबारा होर परचा दर्ज करेगी, फिर होर करेगी। लेकिन मैं क्योंकि मैं बेगुनाह सीगा, मैं गलत कुछ नहीं किया, मैं ईडी दे जाण तो पहला जिथे मैं कि मीडिया टक्करदा सी, मेरे घर में रेड हो रहा सीगा, बजा बाहर सारा चंडीगढ़ का मीडिया खड़ा सीगा, मैं एक एक झूठ नकारिया उन्हों का। आखिर जी ये को फर्जी पासपोर्ट है, मेरे घरों एक नवे पैसे का पासपोर्ट नहीं लभ्या। आखिर जी इन्हों को लख डॉलर बाहरों इन्होंने इकट्ठा किया, मेरे को एक पंजी नहीं लभी मेरे दोस्तों, मेरे घरों कोई गहना नहीं लभा, मेरे घरों कोई जवाहरात नहीं लभे, मेरे घरों कोई होर गल नहीं लभी। मेरे खिलाफ झूठा मुकदमा बना के सारे रल गए बेच उस केस से, तो मेरे मैनू नवंबर के महीने में गिरफ्तार किया। गिरफ्तार इसलिए किया कि किसी तरीके भलत चो इस हरा दो, ये समर्थकों डरा दो, भलत में दोबारा खैरा जित के ना आ जाए। पर फिर मैं कहना कि कुदरत वाहेगुरु बहुत बेअंत है, और यह गल जी कही गई ना अरसे तो कि झूठ न परेशान किया जा सकता, दबाया जा सकता, लेकिन झूठ न हराया नहीं जा सकता। तो वाहेगुरु की कृपा ना भलत के लोगों ने जेल च बैठे मैं जिता के एम एल ए मुड़ के बना के भेजता। एक सीट है सारे पंजाब की जिथे बोकर की जमानत जब्त कराई, तुम कराई, एक बार जोरदार ताड़िया मारो भलाथा वास्ते। बोकर की जमानत जब्त, वो पिछली बारी मैं बोकर वालों लड़िया, आ झाड़ू वाले पार्टी वालों लड़िया, तो उदो इतने जो कांग्रसी सी उदो कांग्रेस की जमानत जब्त करा दी है। यही गल नहीं भगवंत को समझ आती मूर्ख बंदे नू, बेवकूफा समझ ला कि जो जो तुम किसी पर जुल्म करोगे ना, जिन्ना तुसी किसी नू परेशान करोगे, जिन्ना तुसी किसी नू तंग करोगे, उन्ना ही उभरदा आदमी। और सानू तो गुरु साहब सिखा के गए ने कि ना जुल्म करना वा ते ना जुल्म ना सहना वा, ते नहीं सहना असी, ते इहनू कह भज ला जिधर नू मर्जी, जिन्हें मर्जी परचे दर्ज कर ला, कल्ला कल्ला मुकदमा दर्ज करोगे। ठीक है, ये जिहड़े केस होए ने साढ़े तीन चार इंपोर्टेंट सीगे, उहदा जिक्र अजमेर सिंह सरपंच ने खुद करता, देखो क्लास वन ऑफिसर है, इहदी पग ला दे, इहदी दाढ़ी पुट दे, परचा ना दर्ज अज ना करन, बंदे ना फड़न, तो धरने का ऐलान किया भराओ तुहाडे करके, आ धरने तो पहले ही उन्होंने बंदे चक के जेल में सुट दिते, अपनी जित हुई है उस गल दे विच भी। मेरे पिंड का एक केस झूठी 326 मैनुपलेटेड, डाक्टरों नूं पैसे दे के, मैं पुलिस नूं बहुत देर पहला कहिंदा रहा कि ना करो ना करो, ये झूठी आ ना करो, मन दे वे नहीं करांगे, कर देंगे ठीक। फिर जो मेरे सबर का प्याला भर गया तो वो 326 मेडिकल बोर्ड का रिजल्ट आ चुका वा साढ़े पिंड के सरपंच निर्मल सिंह के खिलाफ दे हक में, कि 326 झूठी आ, इस रद्द किया जाए, कर दें कैंसल। मैं उन्होंने बड़ा समझाया, मैं कर दौ नहीं तो मैनू सड़क पर उतरना पैना वा, इस करके मैं धरना ला। मैं गैर वाजब बंदा नहीं गा मेरे वीरो, अगर पुलिस काम ठीक करे, मैं कमला थोड़ो हाँ कि मैं जाके तुहानूं सड़कां ते बिठाई रखा, मैं हर गल नूं समझदा वा, मैं सारे क्रिमिनल लॉ नूं स्टडी किया हो, मेरा बेटा एडवोकेट है महताब खहरा, मैं कोई कमला थोड़ो हाँ। लेकिन जो नहीं करते, आ खड़े सारे पुलिस के मेरे सारे वीर ने, मैं किसी की डिसरिस्पैक्ट नहीं करता। कल परसों के फिर साढ़े जे उच्च अधिकारी से पंजाब पद्धर के, उन्होंने मैं संपर्क किया जो अनाउंस किया धरना, मैं क्या मैं तुम की चाहते हो, आखिर जी साढ़े दफ्तर के बाहर धरना ला, मैं नहीं लाता कोई गल नहीं, तुम साढ़े बंद की गल सुन लो सारी। सो तीन मसले जोड़े उठे से, रामगढ़ के सरपंच का, अजमेर सरपंच का, एक साडा इंद्रजीत खख जरा काउंसलर आ इतने नडाले तो, वो खिलाफ एक तरफा कार्रवाई की, उन्होंने सानू प्रोमिस किया कि तुम जरा धरना शिफ्ट कर दौ रेस्ट हाउस, मैं कर दें, ये तिने मसले थोड़े हल कर देंगे, गल मुक गई है। इस करके ये भी मैं समझदा थोड़ी अज जित हुई है, एक बार फिर जोरदार ताड़िया।
ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹਲਕੇ ਦੀ ਗੱਲ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਹੋਰ। ਦੇਖੋ ਗੁੱਸਾ ਖਹਿਰੇ ਨਾਲ ਹੈ ਸਰਕਾਰ ਦਾ, ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਗੁੱਸਾ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਕੱਢ ਰਿਹਾ ਹਲਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ। ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਕਾਰਜਾਂ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਸੜਕ ਟੁੱਟੀ ਪਈ ਆ ਸੁਭਾਨਪੁਰ ਤੋਂ ਭੁਲੱਥ, ਸੋਰੀ ਸੁਭਾਨਪੁਰ ਤੋਂ ਨਡਾਲਾ ਅਤੇ ਨਡਾਲੇ ਤੋਂ ਭੁਲੱਥ, ਬਹੁਤ ਮਾੜੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਆ। ਵਿਧਾਨ ਸਭਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਵਾਰ ਮੈਂ ਸਵਾਲ ਉਠਾਉਂਦਾ ਇਹ, ਅਤੇ ਮੰਤਰੀ ਜਿਹੜਾ ਪੀ ਡਬਲਿਊ ਡੀ ਦਾ ਖੜ੍ਹ ਕੇ ਪਤਾ ਕੀ ਕਹੂਗਾ, ਬਸ ਜੀ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਦੇਰ ਵਿੱਚ ਸੜਕ ਬਣਾ ਦਿਆਂਗੇ। 10 ਮਹੀਨੇ ਹੋ ਗਏ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਸੜਕ ਨਹੀਂ ਬਣਾਈ ਆ, ਉੱਥੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ, ਬੱਚੇ ਮਰਦੇ ਨੇ, ਐਕਸੀਡੈਂਟ ਹੁੰਦਾ, ਗੱਡੀਆਂ ਟੁੱਟਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਦਾ ਖਮਿਆਜ਼ਾ ਭੁਲੱਥ ਭੁਗਤ ਰਿਹਾ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ, ਉਹਦਾ ਖਹਿਰਾ ਨਹੀਂ ਭੁਗਤ ਰਿਹਾ, ਖਹਿਰੇ ਦਾ ਕੋਈ ਜ਼ਾਤੀ ਉਸ ਸੜਕ 'ਤੇ ਇਕੱਲੇ ਨਹੀਂ ਤੁਰਨਾ। ਸੜਕ ਬਣਾਓ ਤਗੜੇ ਹੋ ਕੇ, ਉੱਥੇ ਬਣਾਓਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਾਂਗੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਚਹਿਰੀ ਵਿੱਚ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਵਾ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਹੋਰ ਚੰਦ ਸੜਕਾਂ ਆ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾਲ ਭੁਲੱਥੋਂ ਭੋਗਪੁਰ ਬਣਾਈ, ਆਪਾਂ ਇੱਦਾਂ ਹੀ ਧਰਨਾ ਮਾਰ ਕੇ, ਜੋ ਧਰਨਾ ਮਾਰਿਆ ਮੁੜ ਕੇ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੀ ਬੇਗੋਵਾਲ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਸੜਕਾਂ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝੋ, ਇੱਕ ਸੜਕਾਂ ਤਾਂ ਵੀ ਰੁਕੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ, 65 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਨਵੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਬਣਾਈਆਂ ਸੀ, ਉਹ ਪਿਛਲੇ 6-8 ਮਹੀਨਿਆਂ 10 ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੀ ਰੁਕੀਆਂ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬੋਕਰ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਮਾਈਨਿੰਗ ਪਾਲਿਸੀ ਸਾਰੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ ਕਰ ਦਿੱਤੀ, ਰੇਤਾ ਨਾ ਲੱਭੇ, ਬੱਜਰੀ ਨਾ ਲੱਭੇ, ਔਰ 60-60 ਹਜ਼ਾਰ ਦਾ ਟਿੱਪਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਕੰਮ ਸਾਰਾ ਬੰਦ ਰਿਹਾ ਵਾ। ਆਪਣੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੜਕਾਂ 65 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਮਾਨਾ ਤਲਵੰਡੀ ਤੋਂ ਬਾਮੂਵਾਲ, ਔਰ ਇੱਧਰ ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਸੜਕਾਂ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾ ਦੇ ਬਾਗੜੀਆਂ ਦੇ ਡੇਰੇ ਤੋਂ ਬੋਪਾਰਾਵਾਂ, ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਲਿੰਕ ਆ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਸੜਕਾਂ ਆਪਾਂ ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹੇ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਪਲਾਂਟ ਲੁੱਕ ਪਲਾਂਟ ਚੱਲ ਜਾਣੇ, 15 ਫਰਵਰੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰਾ ਲੈਣੀਆਂ ਵਾ। ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪ੍ਰਮੁੱਖ ਸੜਕਾਂ ਸਾਡੀਆਂ ਟੁੱਟੀਆਂ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਛੇਤੀ ਤੋਂ ਛੇਤੀ ਰਿਪੇਅਰ ਕੀਤੀਆਂ। ਤੁਸੀਂ ਬਣ ਦੀ ਸੜਕ 75% ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਗਈ, ਲੇਕਿਨ ਚੱਕੋ ਕਿਤੇ ਉੱਤੇ ਜਾ ਕੇ ਉਹ ਵੀ ਰੁਕੀ ਹੋਈ ਆ, ਬਿਕੋਜ਼ ਮਟੀਰੀਅਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਮਿਲ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਵੀ ਸੜਕ ਸਾਡੀ ਕੰਪਲੀਟ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਫਿਰ ਆ ਜਾਓ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਨੰਗਲ ਦੀ ਡਿਸਪੈਂਸਰੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਕਿਹੜੇ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਆ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਪਿਛਲੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸੀ, ਮੈਂ ਬਲਬੀਰ ਸਿੱਧੂ ਨੂੰ ਮੌਕੇ ਤੋਂ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਪੂਰੀ ਲਿਖਤ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਭੇਜ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰਵਾਨਗੀ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਅਸੀਂ ਨਡਾਲੇ ਦਾ ਸਬ ਸੈਂਟਰ ਬੈਠੇ ਨੇ ਪਸਰੀਚਾ ਜੀ, ਔਰ ਸ਼ਾਹੀ ਸਾਹਿਬ ਬੈਠੇ ਨੇ ਨਡਾਲੇ ਤੋਂ, ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਅਪਰੂਵਲ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਅਪਗ੍ਰੇਡ ਕਰਕੇ ਸਬ ਸੈਂਟਰ ਤੋਂ ਸ਼ਾਇਦ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਹੈਲਥ ਸੈਂਟਰ ਬਣਾ ਦਿਆਂਗੇ। ਅਪਰੂਵਲ ਢਿਲਵਾਂ ਦਾ ਹੋਸਪਿਟਲ ਜਿਹੜਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਅਪਰੂਵਲ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹੈਲਥ ਸੈਂਟਰ ਬਣਾ ਦਿਆਂਗੇ, ਲੇਕਿਨ ਕੀਤੇ ਨਹੀਂ ਗਏ, ਰੋਕ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ ਕੇ ਕਿ ਖਹਿਰੇ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰੋ, ਆਖੇ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ ਭੁਲੱਥ ਦਾ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਚਹਿਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਵਾ ਸਾਰਾ, ਇਕੱਲਾ ਇਕੱਲਾ ਤੱਤ ਕੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਦਬਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਵਿਤਕਰਾ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਔਰ ਉੱਧਰ ਆ ਬਣਾਉਣ ਲੱਗੇ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕ ਜੀਆਂ, ਕੀ ਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੱਲੇ? ਸਾਰਾ ਹੈਲਥ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ 13,000 ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਪਿੰਡ 'ਚ ਡਿਸਪੈਂਸਰੀ ਸੀਗੀ, ਉਹਨੂੰ ਤਹਿਸ ਨਹਿਸ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਸਿਰਫ ਆਪਣੀਆਂ ਫੋਟੋਆਂ ਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ। ਇਹ ਭਗਵੰਤ ਕੀ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ, ਅਖੇ ਕੈਪਟਨ ਜੀ ਫੋਟੋ ਲਾਉਂਦਾ ਵਾ, ਬਾਦਲ ਲਾਉਂਦਾ ਜੀ ਐਂਬੂਲੈਂਸ 'ਤੇ, ਰਾਸ਼ਨ ਕਾਰਡਾਂ 'ਤੇ ਫੋਟੋ ਲਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹਨੇ ਕੋਈ ਕਸਰ ਹੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ। ਜਿੱਥੇ ਦੇਖੋ ਭਗਵੰਤ ਦੀ ਫੋਟੋ, ਜਿੱਥੇ ਦੇਖੋ ਭਗਵੰਤ ਦੀ ਫੋਟੋ, ਯਾਰ ਉਹ ਆਪ ਹੀ ਕਹਿ ਕੇ ਆਪ ਹੀ ਮੁੱਕਰ ਗਿਆ ਯਾਰ। ਔਰ ਉੱਤੇ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਬੋਰਡ ਲਾਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਅਖੇ ਸਾਡਾ ਕਾਮ ਬੋਲਦਾ ਵਾ, ਇਹ ਬਈਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਕਾਮ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਵਾ, ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕੰਮ ਹੁੰਦਾ ਕਮਲਿਓ, ਕਾਮ ਬੋਲਦਾ ਵਾ, ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਟੋਕਿਆ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਲਿਖਿਆ ਕੰਮ ਬੋਲਦਾ। ਉਹ ਜੇ ਕੰਮ ਬੋਲਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਉਹਦੀ ਪਬਲਿਸਿਟੀ ਕਰਨ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਆ, ਸਾਰੀਆਂ ਅਖਬਾਰਾਂ ਵਿੱਚ ਇਸ਼ਤਿਹਾਰ ਦੇਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਆ, ਸਾਰੇ ਗਲੀ ਕੂਚਿਆਂ ਵਿੱਚ ਬੋਰਡ ਲਾਉਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਆ? ਜੇ ਕੰਮ ਬੋਲਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਬੋਰਡ ਫਿਰ ਕਹਿਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈਗੀ ਆ? ਉਹ ਕੰਮ ਮੇਰੇ ਵੀਰੋ ਕੋ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬੋਲੇ, ਝੂਠੇ ਨੇ ਇਹ, ਫਰੋਡ। ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ VIP ਕਲਚਰ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਆ ਜੀ, ਅਖੇ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰਦੇ, ਜਹਾਜ਼ਾਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਜੀ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਬਾਦਲ, ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਜਿੱਦਣ ਦਾ ਭਗਵੰਤ ਮਿਲਿਆ ਇਹਨੂੰ ਚਾਅ ਹੀ ਬੜਾ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ ਵਾ, ਇਹਨੂੰ ਇੰਨਾ ਚਾਅ ਚੜ੍ਹ ਗਿਆ ਵੀ ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਚੜ੍ਹੋ ਉਤਰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਕੱਲਾ ਹੈਲੀਕਾਪਟਰ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਪੂਰਾ 10-ਸੀਟਰ ਜਹਾਜ਼ ਖਰੀਦ ਰਹੀ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਤੁਹਾਡੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਭਗਵੰਤ ਦੇ ਚਾਅ ਲਾਉਣ ਨੂੰ ਅਤੇ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਦੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਫਿਰਨ ਵਾਸਤੇ। 1,000 ਬੰਦਾ ਸਿਕਿਉਰਿਟੀ ਦਾ ਰਹੀ ਫਿਰਦਾ ਇਹ, ਇਕੱਲਾ ਭਗਵੰਤ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਟਿੱਚਰਾਂ ਕਰਦਾ ਸੀ ਕਿ ਟੱਬਰਵਾਦ ਪਾੜ ਦਿੰਦੇ, ਪਰਿਵਾਰਵਾਦ ਪਰਿਵਾਰਵਾਦ ਪਾਲਦੇ ਨੇ ਦੂਜੀਆਂ ਪਾਰਟੀਆਂ, ਇਹਦੀ ਬੇਬੇ ਲਹਿਦਾ ਤੁਰੀ ਫਿਰਦੀ ਆ, ਇਹਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਲਹਿਦਾ ਤੁਰੀ ਫਿਰਦੀ ਆ, ਇਹਦੀ ਭੈਣ ਲਹਿਦਾ ਤੁਰੀ ਫਿਰਦੀ ਆ, ਉਹ ਕਿਲੋ ਕਿਲੋ ਸੋਨਾ ਪਾ ਕੇ ਤੁਰੇ ਫਿਰਦੇ। ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਪੈਸਾ, ਦੱਸਿਓ ਜ਼ਰਾ, ਇਹ ਕਿੱਡੇ ਕੁ ਰਜਵਾੜੇ ਸੀਗੇ, ਕਿੱਥੋਂ ਆਇਆ ਪੈਸਾ? ਆ 10 ਮਹੀਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਲੁੱਟਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਮੇਰੇ ਵੀਰ। ਆ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਕਹਿੰਦੀ ਜੀ ਕੱਟੜ ਇਮਾਨਦਾਰ ਆ ਜੀ, ਇਹਨੂੰ ਪੁੱਛੋ ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੀ ਸੀਟਾਂ ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਜੀ ਵੇਚੀਆਂ ਵਾ, ਲਵਲੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਅਸ਼ੋਕ ਮਿੱਤਲ ਜਿਹੜਾ ਮਾਲਕ ਹੈ ਇਹਦਾ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਖਰੀਦ, ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਵੇਚੀ ਸੀਟ? 10 ਜਿਹੜਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਕਚਹਿਰੀ ਵਿੱਚ ਆਣ ਕੇ, ਉਹ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ ਸੀਗਾ ਆਮ ਆਦਮੀ ਜੀ? ਉਹ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 10-12 ਹਜ਼ਾਰ ਕਰੋੜ ਦਾ ਮਾਲਕ ਹੈ, ਉਹਦੀ ਸੀਟ ਵੇਚੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ। ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ 13 ਏਕੜ ਜ਼ਮੀਨ ਜਿਹੜਾ ਕੁਲਦੀਪ ਧਾਲੀਵਾਲ ਰੋਜ਼ ਭੱਜਾ ਫਿਰਦਾ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿੱਲਾ ਕਿੱਲਾ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਛਡਾਉਂਦਾ ਫਿਰਦਾ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ
यूनिवर्सिटी के 13 एकड़ जमीन 100 करोड़ रुपये की पिंड च हेडू की नानक नगरी की आ लिख के शिकायत गई हुई आ केजरीवाल भगवंत मान के शिकायत वाले पोर्टल से ओदी ईमेल से मुख्यमंत्री से चुप हो गए चुप पर फायदा यह होया कि बाकी सारे पंजाब के किसानों की जमीन दोस्तों बच गई है तुहाडी बदौलत जो आपां काम किया ये लवली नूं शीशा दिखाया उसके खिलाफ कर नहीं सकते क्योंकि पैसे लेंदे ने उहदे तों 100 एकड़ 100 करोड़ की जमीन तो उदा छुड़ाउंदे फिरदे आ वी दुक्कियां तिक्कियां तो 20-50-100 रुपये की 1 लाख रुपए की जमीन छुड़ाउंदे फिरदे ने आ जिहड़ा वातावरण प्रेमी आ रिशपाल जी अगे आ जाओ प्लीज़ जिहड़ा कहिंदे ना वातावरण प्रेमी जी साडे बलबीर सिंह सीचेवाल नूं बनाया पार्लीमेंट का मैंबर 23 किले जमीन आ पंचायत की शाहकोट दे विच देता खुलासा फर्द लाती भेजती मान नूं नहीं एक्शन नहीं कर सकते आ जिहड़ा हुण नवां फड़िया गया कल दीप मल्होत्रे का मुंडा पता कौन आ वह केजरीवाल का ते भगवंत मान का अडानी आ उहनूं किन्ने पैसे दित्ते हाई कोर्ट ने जुर्माना करता जी तुसीं मिल बनाई लुकोई मिल बंद कराई हुई आ जुर्माना भरो पंजाब सरकार वह यारो कहते भर देंदे होंदे कोई खजाने च 2 रुपया ने गा 20 करोड़ रुपया भगवंत मान ने केजरीवाल ने उहदे खाते च जमा कराया तुहाडे खजाने विचों सरकारी खजाने चो इदां ही अडानी होंदे होर अडानी की होंदे ने अडानी मोदी की मदद करता वा उहदे उहनूं लखां करोड़ां रुपए की जायदाद बनाती ते आ बंदे जिहड़े सी इदां दे कारपोरेट ये केजरीवाल की मदद करते तो उहनूं 20 करोड़ रुपया उहदे खाते च पा दिता वा ठग ने यार झूठे ने फ्रॉड ने और जिहड़ियां गल्लां इन्हां ने कहियां उन्हां गल्लां दे उल्ट काम कर रहे सारे पंजाब दे विच सो इह तां पंजाब दी इस वक्त हालात आ साडी बदकिस्मती आ कि लोगों ने बहाओ में आण के अच्छी वोटा पाती हैं गलत फहमी में लोग समझ चुके ने कल मैं बरनाले धरने से संगरूर का हिस्सा ना 3 महीनों में संगरूर के अकलमंद लोगों ने भगा के मारिया भगवंत मान जिमरी चोण मारिया कि नहीं मारिया दसो जरा तो हुण गां मारना बहुत बुरी तरह सारे पंजाब क्योंकि काम ही झूठिया का करते हैं सारा जो बोलते सी आखे जी ये उत्ते फिरते हैं इन्होंने चुल्हिया की अग नहीं दिसदी हुण चुल्हिया की अग दिसदी भगवंत सिंह मान तेनू सारे पंजाब बेतहाशा नशे ने लड़कियां शिकार हो गई लड़कियां पैरों से खड़ के अपनी सीधी गल नहीं कर सकदियां इन्ना नशा पंजाब दे विच है डी एडिक्शन सेंटरों में औरतां पढ़िया लिखिया लड़कियां जमा ने जाके पलथ के डी कपूरथले के डी एडिक्शन सेंटर में जाके चैक कर सकते हो तुसीं हर गली कुचे दे विच नशा अमृतपाल सिंह बोल के गया अपने परिवार के नाल जा रहा वा पिस्तौल की नोक के उत्ते को फोन खोलिया पैसे खोले मुद्रियां लै लिया घड़ी लै ली होर की हुंदा बुरशा गिरदी होर हालात किसू खराब कहने दिन दिहाड़े कतल मूसे वाले का उस तो बाद संदीप नंगल लंबिया का किन्ने बंदे मरे ने पंजाब दे विच पिछले देर तो कित्थे इन्हां दा एक्शन क्योंकि इन्हां दा पल्ले कुछ नहीं गा जिहड़ी सरकार दे पल्ले कुछ नहीं गा ये सब पैसे कमाउण ते लगे हुए ने MLA देख लो इन्हां दे कितने आखे लपेड़े मारांगे वो मैं क्या तेरे च जे जान है ना वो लाभ सिंह उगो के एक एवं दुखी जे MLA उतो जब बनाता कि गलती ना लोगों ने आखे मैं लपेड़े मारूंगा सरपंच दे मैं तुहाडे जरिया आ लगा ही सोशल मीडिया के उत्ते माइक तो मीडिया भी हैगा छो इत्थे अपने मेरी चुनौती आ 92 बोकरां नूं जे तुहाडे च जान आ मैनूं किसे पिंड विच बिना सिक्योरिटी जुटा के दिखा दिओ जे तुहानूं लोकी लम्मे पा के ना कुट्टणगे गलियां दे विच तां मैनूं दस्सो तुसीं आण के गनमैन लई फिरदे गड्डियां लई फिरदे असीं तां बड़े सादे जिहे बंदे सी चंगे सादे हो तुहाडे वर्गे 10-15 होर सादे हो गए असीं तां लुट्टे गए पंजाब दे 30,000 करोड़ का कर्जा चाढ़ता 9 महीनों के जे इस स्पीड ना कर्जा चक्या इस सरकार ने जान तो पहला 2 लाख करोड़ का कर्जा होर चाढ़ के जाएंगे 3 लाख+2 लाख 5 लाख करोड़ रुपए का कर्जा चाढ़ के जाएंगे कितों तुसी दे दोगे बच्चों नौकरियां कितों बना दोगे हॉस्पिटल कितों बना दोगे स्कूल इस करके इस विषय के उत्ते भी गौर करना अपना जरूरी तो हुण आ जाओ गल पंजाब की मैं एक मता रखन जा रहा वा पंजाब की विधानसभा जिहड़ा काम लई तुसी मैनूं भेजिया वा छोटिया मोटिया गल्लां तां सारे करदे सड़क टुट गई जी साडे खड्डा पै गया जी साडे जी फलाने जगह दे विच मुलाजम नहीं आउंदे एक पाएदार काम करन चलिया तुहाडे करके हो की रहा कि पंजाब दे बहुत वड्डे पद्धर दे उत्ते साडा जिहड़ा पढ़िया लिखिया नौजवान वर्ग है वह विदेशां नूं भज रहा जां तां देर दे रहे सीगे पर पिछले 2-3 साल तो उन्हां दी स्पीड जिहड़ी आ होर तेज़ हो गई है वह स्पीड तेज़ होण करके साडा पंजाब खाली हो रहा वा इतने गैर पंजाबी आ रहे हैं मैं किसी के खिलाफ नहीं गा गैर पंजाबी आन जी सद के काम करन लेकिन इतने मालिक नहीं बन सकते हो और वह हो रहा कि जे हूँ कहें कि 1 साल में 2 लाख आदमी कला कनेडा जाता
तीन करोड़ की आबादी आ, पिछले कुछ सालों तो कुछ दहाकों तो 50 लाख तो उत्ते पंजाबी विदेशों में जा चुका वा, और जो एक पंजाबी जाता नौजवान वो हर आदमी हर बच्चा नाल अपने 20 तो 25 लाख रुपया इतों का पैसा लेके जाता पंजाब की धरती का। तो जे 2 लाख बंदा जाऊगा कनेडा कले तो 25 लाख रुपया एक बंदा लेके जाऊगा, किन्ने पैसे चले जाएंगे साढ़े अपने पंजाब के बाहर? आप खोखले हो जाएंगे। ताइयों तुहाड़ियां जमीनों की कीमत 20 लाख रुपया भी नहीं रहेगी, कितने 50-50 लाख नूं किला, कितने 20 लाख रुपए नूं किला, क्योंकि पैसा ही पंजाब का सारा विदेशों में उड़ रहा वा। कैनेडा कला पंजाब की इमीग्रेशन तो पंजाब के जेडे एडमिशन ने कॉलेजेस हायर एजुकेशन खरे किन्ने बिलियन डॉलर कला कनेडा तुहाडे तो कमा रहा मेरे वीरो। इस करके मैं प्रस्ताव रखा वा कि पंजाब की धरती से कोई भी बंदा गैर पंजाबी काम करो नो प्रॉब्लम, पर तुहानूं इत्थों दे वोटर नहीं बन देंगे, असीं तुहानूं मालिक नहीं बन देंगे। और ये कोई मैं कह रहे ने पहला कानून नहीं कढ़िया हिमाचल प्रदेश में, जिहड़ा उत्थों दा टेनेंसी एक्ट आ, जिहड़ा उत्थे लैंड रिफॉर्म्स एक्ट आ, उहदे च 1972 दा उस वेले दा मुख्यमंत्री सी वाई एस परमार, उन्हें 72 का कानून बनाया कि हिमाचल प्रदेश में कोई बंदा आण के बाहरों जमीन नहीं खरीद सकता, क्योंकि बेचारे छोटे ही सीगे किसान, दो दो तीन तीन बिघिया के बाग आ उन्होंने, जे वह कितने इदा पहाड़ों के बाग बेचण लग जाते तो उन्होंने तो दिल्ली वाले ने खरीद लेने से सारे, अडानिया अंबानिया ने खरीद लेने से, अकलमंद बंदा सीगा उन्हें हिमाचलों की होंद बना बचा दी। राजस्थान जमीन नहीं खरीद सकते तुम, और मिडल ईस्ट जरा चलीए आप दुबई लिबिया UAE सारा साउदी अरेबिया, इतने की कहें ने कि बाहरों काम जरा मर्जी कर सकता, उत्थे कोई मरला जमीन नहीं खरीद सकता, पता ना आपां नूं बच्चों नूं कोई खरीदता नहीं सकता, उत्थे कला खरीद नहीं सकता। उन्होंने कहा जेड़े बंदे ने भी व्यापार करना आण के उत्थे, पहला साढ़े एक लोकल बंदे नूं उस व्यापार दे विच भाईवाल बनाओ, मैं भी लिखूंगा उत्थे विधानसभा पता लग जू हुण बौकर दा पंजाब ना खड़े आ कि वह बाहरलियां दे नाल खड़े आ, मैं भी कहूँगा कि उत्थे जिहड़ा भी पंजाब दे विच कोई आण के व्यापार करे किसे तरह का व्यापार करे पहला पंजाबी नूं इक नूं उत्थे उहदे च भाईवाल बनावे उस विच, ते फिर पंजाब दे विच व्यापार करन दी इजाजत दित्ती जावे। मेरे इस कानून की प्रवानगी एक बार हथ खड़े करके दसो भगवंते नूं पता लग जाए कि पंजाब के लोग हथ खड़े रखने ने कि पंजाब की जनता जिहड़ा पंजाब दे विच नवां कानून विधानसभा प्राइवेट मैंबर बिल सुखपाल सिंह खेरा दे आया स्पीकर पंजाब विधानसभा नूं, उस नूं आगामी बजट इजलास विच प्रवानगी दित्ती जावे। बोले सो निहाल। कल भी लैके आया प्रवानगी बरनाले दे कक्ष चों, जिथे जिथे जाऊंगा अगले महीने तक उदों तक प्रवानगी लैंदा रहूंगा, क्योंकि मैनूं तां पता वा कि पंजाब दे लोक इस बिल दे बहुत हक विच आ। हुण आ गई गल कि पंजाब उजड़ गया वा, आपां पता वा उजड़ गया वा, क्योंकि पिछले काफ़ी अरसे तो पंजाब दे लोकां नाल ठगी ठोरी हुई है, पैसा खादा गया वा, काम गलत होए ने, 3 लाख करोड़ का कर्जा चढ़ गया, इनू हुण ठीक किदां करना वा? किसी ने तो ठीक करूगा ना, कोई किदां ठीक होगा? पैसा कित्थों आऊगा दसो? पैसा जे तुसीं कहो कि सानूं केंद्र सरकार खरात दूगी नहीं देनी, जे तुसीं कहो कि साडे फसलां दे भुल भाड़ ठीक मिलणगे ओह नहीं देने, जे तुसीं कहोगे कि साडियां इंडस्ट्री नूं फायदा होगा पंजाब दे विच नहीं होगा, क्योंकि आपां एक नुक्कर ते देश दे सूबा वा, इहनूं कहिंदे ने अंग्रेजी च लैंडलॉक्ड स्टेट, यानी कि कोई बंदरगाह नहीं है, कोई कुदरती स्रोत कोला, कोई साढ़े को लोहा, कोई साढ़े को सोने दीआं कांडा नहीं गईआं, साढ़े कोल केवल पंजाब दी धरती दा थलड़ा पाणी सीगा, उह वी असी साढ़े मगरली लीडरां ने चक के हरियाणा ते राजस्थान ते दिल्ली नूं दे दित्ता, तुसीं उहदे करके पाणी कढ दे 14 लाख ट्यूबवैल कढ दित्ता धरती दे थल्ले, 14 लाख ट्यूबवैल ने पानी कढ कढ के उहदी सतह जिहड़ी आ 500-600 फुट ते लै गए आ। ते मैं चाहूँगा कि अगली सरकार बने तो एडा प्रेशर पाया जावे नाल दूजे स्टेटां नूं भी, लोगों हरियाणा राजस्थान जिहड़े बॉर्डर स्टेट्स ने जम्मू कश्मीर नूं, कि पाकिस्तान दे नाल लगदा साडा पुराना व्यापार दा बॉर्डर जिहड़ा उह खोलिया जावे। किसे वेले उहनूं सिल्क रूट कहिंदे सीगे, इस नूं सिल्क रूट कहिंदे सी पुरातन, जदों पंजाब एक सीगा, पंजाब पाकिस्तान ते अपना भारत दा पंजाब एक सीगा, बॉर्डर खुला सीगा, मुगलां दे वेले खुला सीगा, इत्थों दी हो के पाकिस्तान अफगानिस्तान ईरान मंगोलिया उज़्बेकिस्तान तुर्कमेनिस्तान रूस तक साडा समान जांदा सीगा, 3-3 गुणा तुहाडे फसलां दे भाअ ने इधरली मार्केट च, लैंड रूट कोई जहाज नहीं कोई समुंदर नहीं, 3-3 गुणा तुहाडे खंड का भाव हो सकता, 3 गुणा तुहाडे कणक का भाव हो सकता, 3 गुणा तुहाडियां दूजियां फसलों का हो सकता, यह बॉर्डर खोलना चाहिए, इस तों बगैर पंजाब का गुजारा, तो इंडस्ट्री का भी गुजारा नहीं गा, सारी इंडस्ट्री फेल आ,
क्योंकि कच्चा माल आना बाकी देश चो लुधियाने अमृतसर जलंधर तो पक्का माल बन के जाना फिर उधरली मार्केट के कितना कंपीट कर लेंगे कच्चे आले बैठे ने फर्ज करो गुजरात च तो मार्केट भी गुजरात है तो पंजाब की इंडस्ट्री कितना कंपलीट कर कंपीट कर लूँ उन्होंने इस करके व्यापारियों को भी बहुत फायदा होगा अगर ये प्रपोजल भी दब के रखांगे आपां इनू जोर दे ही चलना और मैं कह सकता दावे नाल वो दिन आएगा एक दिन कि पंजाब का तो पाकिस्तान का व्यापार का बॉर्डर बॉर्डर जरा वो अवश्य खुलेगा तो फिर पंजाब की जी निकार है ये हौली हौली ठीक होने लगेगी। लोगों की लड़ाई कोई नहीं गी पाकिस्तान के लोग तुम जाने तौर जो कुछ लोग गए हो पाकिस्तान के वो तो सिर पर चकते हत्थां चकते हैं लड़ाई सरकार की आ लड़ाई कश्मीर की आ लड़ाई थोड़ी नहीं गी लड़ाई लोगों की नहीं इस करके बॉर्डर दूसरा कुछ गल तो ए लगेगी जिदा मैं कोई गल नवी की है या हो सकता कई लगे कि नहीं पर वो भी गल मैं काफ़ी कोख करन तो बाद डिस्कशन तो बाद कहना चाहना कि आज पंजाब दे विच जिहड़े नशे ने उन्होंने बेड़ा गर्क किया होया एक कमर्शियल नशे ने सिंथेटिक नशे ने टीका ला रहे ने चिट्टा ला रहे ने सीधा वेन विच ला रहे ने कोई पता नहीं ये सारे सिंथेटिक यानी कि प्लास्टिक ग्रैन्यूल्स तो बनाए जाते हैं ये नशा सुट के ऐड करके जिहड़ा बच्चा मारी तुरिया आउंदा वा इस नशे की रिप्लेसमेंट हैगी ऑरगैनिक रशा ऑरगैनिक खेती डोड्या की अफीम की बकायदा ठेके से राजस्थान के बकायदा शॉप सिंगियां उसकी आमदन ज़्यादा पानी घट ये आने वाले समय के कोशिश करांगे कि पंजाब नूं बचाउण वास्ते क्योंकि जिहड़े ये पुराने नशे सीगे ना ये वायलेंट नहीं करते बंदे नूं ये मार ताड़ जिद्दां दस्सिया अमृतपाल ने कि साडी बंदूक की नोक से पिस्तौल की नोक से साडे गहने खोले ये कुछ नहीं करते पाओ ये कतलो गारत नहीं कराते ये काम करते हैं। मेरे पिंड एक वर्कर सेगा मैं याद है वह नाम भी दमड़ी सेगा बहुत बजुर्ग सेगा 95 साल का होकर मरिया रोज़ थोड़े बहुत डोडे खाता होगा मैं जो दस्या गया वो और रोज़ साढ़े पिंडों माना तलवंडी 2.5 किलोमीटर तुर के जाता से 2.5 किलोमीटर तुर के आता सारा दिन उत्थे लेबर करता सीगा मतलब है कि वो नशा माड़ा नहीं सीगा ठीक है मैं नशियां दे हक च नहीं गा पर घट्टो घाटा जेडे क्रिमिनल बना रहे साडे बच्चों नूं नशे इतों तो खेड़ा छुट्टूगा एक तो ये उहदा हल हैगा वा इस तरह के कुछ चंगे हल आपां कढ़ांगे ना ते तां पंजाब नूं हौली हौली टाइम लगना वा ते मैं तुहानूं इह वी कहना चाहुंदा कि जिहड़े सियासतदान कहिंदे ना असीं नशा खत्म कर देंगे असीं बेअदबी दा इंसाफ दे देंगे 24 घंटिआं च असीं पंजाब चों क्राइम खत्म कर देंगे झूठ बोलदे ने बिल्कुल परमात्मा करे मैनूं एक दिन मौका दसण दा आवे लोकां नूं मैं बिल्कुल सच बोलूँगा कि ये वास्ते सानू लंबा अरसा स्ट्रगल करना पैना सारे लोगों को फिर पंजाब दीआं समस्यावां जिहड़ियां हल होणगीआं सिर्फ वोटां लैण वास्ते झूठ बोलदे ने मेरे वीरो आ मुफ्त दे देंगे वह मुफ्त दे देंगे वह मुफ्तखोरी ने सानू मार दिता वा साडा बिजली बोर्ड याद करो पहला बिजली बोर्ड को गड्डियां सीगियां बिजली बोर्ड को इंफ्रास्ट्रक्चर सीगा हर पिंड विच कंप्लेंट सेंटर सीगा हर पिंड विच मुलाजम सीगे अज बिजली बोर्ड की हालत होगी मुफ्तखोरी दे के बिजली बोर्ड को पौड़ी भी है नहीं गी जो पिंड खराब बिजली होंगी पहला पिंड स्पीकर से कहते कि किसी घर पौड़ी हैगी बिजली बोर्ड को रिक्शा भी है नहीं गा तुम पता बिजली बोर्ड से कर्जा कि चढ़िया इस वेले तुम पता बिजली बोर्ड से जो बादल ने मुफ्त दी ना ट्यूबवैलों की बिजली उदों सबसिडी का बिल जरा क्योंकि सबसिडी सरकार तुम मुफ्त चीज़ मिल सकती है सरकार ने देनी आ बिजली बोर्ड को 5000 करोड़ रुपए तो गल शुरू हुई सी अज कि एक साल का 19000 करोड़ रुपया कला बिजली बोर्ड को देना पै रहा वा तुम दसो 13000 पिंड है जो कर्जा ना देना हो 19000 करोड़ रुपया जो साल का ना देना हो 13000 पिंड है हर पिंड 1.5 करोड़ रुपया ग्रांट लिया आ सकता आपे स्कूल ठीक हो जाने से आपे साड़ियां डिस्पेंसरियां ठीक हो जाने से आपे डॉक्टर आ जाने से आपे टीचर आ जाने से 19000 करोड़ तो कला यह आ जो 3 लाख करोड़ का ब्याज की अदायगी आ अलग 3 लाख करोड़ का बैठे ने वेद प्रकाश जी इकोनमी जानते हैं 25000 करोड़ रुपया पाओ ब्याज भर रहे हैं वो कितों तरक्की होजू यार 2-2 करोड़ रुपया सानू यह आना से 25000 करोड़ रुपया उन्होंने देना होंगे तो 2-3 करोड़ रुपया ना पिंड की हालत देख लो तुम मैं कहना असं यूरोप नालों चंगा पिंड बना सकते हैं लेकिन क्योंकि पैसा ही है नहीं गा तो सारे झूठो झूठ ही बोली आते हैं तो सारे गप्पा मारी जाते हैं इस करके पंजाब जाता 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 थले लेकिन पंजाब की स्पिरिट बहुत तकड़ी है पंजाब नू बहुत अरसे तो लोग काबज करन ते मारन दे चक्कर च अबदाली दुरानी मुगलों ने अंग्रेज़ों ने तुहानू पता अंग्रेज़ों ने सब तो पहला पंजाब नू कितना डिस्ट्रॉय किया पंजाब सब तो लिटरेट स्टेट सी सब तो नंबर एक ते पढ़ाई ते सी दे सारे जॉइंट इंडिया दे विच
सब तो ज्यादा पढ़े लिखे लोग पंजाब की धरती से जिहड़ा उन्हां दा गवर्नर जनरल आया उन्होंने जो क्योंकि महाराजा रणजीत सिंह की लास्ट स्टेट अनैक्स हुई है सतलुज तो परले पासे ना उरले पासे महाराजा रणजीत सिंह का राज 1839 40 साल जो उन्होंने राज किया उस तो बाद अंग्रेजा के हाथ में आया उन्होंने आंदे सार पहला साडा कैदा खोया वा पता तुहानू 2% उहदी कीमत रखी सी हर पंजाबी नूं कहना तैनू 2% देंगे कैदा इत्थे दे दे सानू पहला अनपढ़ किया मेरे वीरों क्योंकि जो अनपढ़ हो जाने फिर आपां नूं अधिकार नहीं पता फिर सानू हालात नहीं पता फिर साडे वल्लों जो मर्जी हो जाए अज पंजाब नूं अनपढ़ किया जा रहा वा सानू पढ़ाई तो चंगे ज्ञान तो वांझा किया जा रहा वा इसलिए बड़े अरसे तो पंजाब के खिलाफ साजिशां लेकिन पंजाब क्योंकि धरती पता किदां दी है इत्थे सारे धर्मां दे फकीरां दा पैगंबरां दा खून डुल्लिया होया वा साडे गुरु ग्रंथ साहिब विच बाणी सारे फकीरां दी बाबा फरीद जी तो लैके मैं कहना भगत रविदास जी भगवान रविदास जी तो लैके तुसीं दसो मैनूं किहदी बाणी दर्ज नहीं है गुरु ग्रंथ साहिब दे विच ते फिर पंजाब किदां मर जूगा इत्थे खून डुल्लिया होया हर 10वें 15वें मील दे उत्ते किसे ना किसे दा खून डुल्लिया होया वा भाई जैता आरिया दी कुरबानियां ने भाई सुखा सिंह बताप सिंह आरिया दी कुरबानियां ने बोता सिंह आरिया दी कुरबानियां ने छोटे छोटे साहबजादियां दी कुरबानियां ने बंदा सिंह बहादुर आरिया दी कुरबानी आते दसम पिता जी ने सरबंस वार दिता मेरे वीरो ताइयों बुले शाह ने कहा वा कि अगर ना होंदे गुरु गोबिंद सिंह कहिंदा अगर ना होते गुरु गोबिंद सिंह शुरू करदा थोड़ा ना करूं अब की बुले शाह कहिंदा ना करूं तब की अगर ना होते गुरु गोबिंद सिंह सुन्नत होती ये बॉर्डर पता कितने तक होना सी तमिलनाडु तक इस्लाम होना सी ये साडे पुरखियां दी ते गुरुआं दी ते वख वख पीर पैगंबरां दी देन है भाओ मरदे तां आपां है नहीं गे पर उहदे लई लड़ाई थोड़ा लंबा समा जद्दोजहद करनी पैणी सो मैं काफ़ी गल्लां तुहाडे नाल तेजी नाल कीतियां तां कि गल सारी दुनिया तक पहुँच वे मेरे नाल जुड़े हुए ने लोग 5 लाख आदमी सोशल मीडिया के उत्ते ये गल पहुँच जानी है तो मैं तुहाडा एक बार सारयां दा बड़ा शुक्रगुजार हाँ क्योंकि देखो सरकारां दे खिलाफ लड़ना सौखा नहीं हुंदा जिहड़ा इन्हां दे खिलाफ की बोलना तो बंदर आदमी इत्थे जिहड़ा लोक लिया जमानत जब्त के खिलाफ आप ना कद लिया तो बेवकूफ बंदा अखे जी धरना लाना तो मैं बराबर जाके DSP ते मैं क्या आ जरा तेरे कन्ना मार मारना तेनू भजाया ना बच गया आज पुलिस ने बचा लिया वा जिहड़ा बंदा यार एडा बेवकूफ आदमी आ जिहनू गल करन दी तमीज नहीं जिहड़ा 24 घंटे बदकलामी करता उहदी गल आपां जिक्र ही नहीं करना तो मैं तुहानू सारयां दा इही कहना सीगा कि तुहाडा मैं सारयां दा बड़ा शुक्रगुजार हां करन की बणिया किथे ने बुलाओ उहनां नूं मैं ये कहना चाहना कि किसी निजाम के खिलाफ ना लड़ना सौखा नहीं होंदा एक पिंड विच एक सिपाही आ जाए ना तो हर एक बंदा कहिंदा चल मैं कहदे लई अपनी बेइज्जती करवानी है सो अज जिन्ने तुसीं इकट्ठे होए हो मैं तुहाडा सारयां दा बहुत धन्नवाद करदा मैं हुण बेनती करूँगा एक बार DSP साहब ते जिहड़े आए ने एडमिनिस्ट्रेशन वल्लों क्योंकि देखो मैं जिदा पहला कहा कि मैं सब का सत्कार करदा मेरे अपने पिता जी पुलिस रहे ना तुहानूं याद आ तुहानूं कईआं बच्चों को पता नहीं होना मेरे पिता जी DSP सीगे अमृतसर अज इस अज उत्थे 50 DSP लगे हुए ने कल्ले ही DSP एक ते उन्हां ने नौकरी उन्हां दी हले पई सीगी उन्हां ने नौकरी अपनी रेजिग्नेशन दे के ते उस वक्त जस्टिस गुरनाम सिंह सीगे चीफ मिनिस्टर पंजाब दे वो मेरे पिता जी दे दोस्त सीगे उन्हां दे कहण ते उन्हां ने राजनीति जॉइन की। दोस्तों एक अखीरली गल माइक बंद हो गया एक अखीरली गल सुनी कहना चाहना मैं कोई गल नहीं कोई नहीं कोई नहीं चलायो माइक आराम नाल के मेरे पिता जी तो लैके अज तक असी राजनीति नूं धंधा नहीं बनाया इस गल की गवाही हैगी तुहाडे वी दिने कि नहीं दिने गवाही धंधा नहीं गा साडे वास्ते यह लोक अधिकारियों मेरे नाल गल की आ मैं उन्होंने यही समझाता रहा वा कि मैं किसी तरह की गैर वाजब जिद च यकीन नहीं करता तुसीं साडे काम ठीक कर दिओ मैनू कोई धरने लाउण दा शौक नहीं गा तो उन्होंने कहण दे उत्ते उन्होंने भरोसा देखो हुण आपां बहि जाओ यार सारे जाणे बैठे रहो प्लीज थोड़ी देर मैं तुहानूं सिर्फ ये कहना चाहुंदा कि मैं भरोसा उन्होंने मैनूं दिता कि तुहाडे जिहड़े 3-4 मसले ने असीं सारे हल कर देंगे हुण मुश्किल ये आउंदी आ इत्थे कि जदों पुलिस जिहड़ी आ उह इमानदारी नाल भरोसा दिंदे मैं इन्हां ते शक नहीं करदा लेकिन कई बार हुंदा वा कि इन्हां दा जिहड़ा हैगा वा भरोसा वह कई बार प्रैशर हेठ आण के ते इन्हां नूं मुकरा दिंदे ने समझ गए तुसीं इन्हां दा कसूर नहीं गा इह अपने वर्गे चंगे बंदे ने पढ़े लिखे ने लॉ नूं जाणदे ने सो इस करके क्योंकि जिहड़े मुकदमियां दा अज सानूं भरोसा दिता गया ठीक है मैनूं अंदर खाते भरोसा दे दिंदे मैं तुहानूं दसदा ही ना मैं तां भरोसा लै लेना सीगा ते जे 15 दिन बाद ना काम ठीक हुंदा
जे महीने बाद ठीक ना हुंदा तो मैनू लोगों ने फिर कहना सीगा जी तुसीं तो गलत भरोसे से आ गए जी। इस करके मैं इन्हां नूं रिक्वेस्ट की कि तुसीं आयो उत्थे साडे धरने विच प्लीज़ आण के तुसीं दवाओ कि असीं जिहड़ियां गल्लां तुहाडियां डिमांड्स आ असीं तुहाडियां डिमांड्स जिहड़ियां थोड़े मैं कहना तुसीं 10 दिन लै लो कोई गल नहीं जी जे 2-3 दिन का टाइम तुहानूं घट लगता 10 दिनों में साडे काम सारे ठीक कर दिओ। और एक मेरे ख्याल DSP साहब आए हैं जी पिछे SP साहब आए हैं SP साहब बड़े अच्छे ने कॉम्पिटेंट ऑफिसर ने इन्हां दे जरिए मैं तुहानूं फिर यही कहना चाहुंदा लोगों की कचहरी में कि देखो मैं तुहानूं यह कहना चाहुंदा कि साडे नाल ज़्यादती ना होण दिओ गल ज़्यादती इन मेरे नाल जिन्नी मर्जी करी चलो मेरे ते परचे याद है करी तरपाल चोरी का परचा होया सी अपने ते 7 मुकदमे यारो 7 दे 7 हाई कोर्ट ने भुआ के मारे और फिर मैं कहना मैनूं उत्ते भरोसा वा आ जिहड़ा मेरे ते ED ने केस बनाया भुआ के वजना वा तुसीं देखदे रहो तुहाडे उहदी बदौलत इह किते नहीं टिक नहीं सकदा। सो मेरे ते जो मर्जी करी चलो मेरे वर्करस नाल गलत ना होण दिओ ते अज तुहाडी कचहरी विच सिर्फ इन्ना कि मैं उन्हां तों कहूंगा इन्हां दी किसे तरह की डिसरिस्पैक्ट नहीं करनी आपां कोई आपां नूं डारा लाउण दी लोड़ नहीं जदों आपणी कहिंदे कि असीं काम ठीक कर देंगे ऑल राइट है ते जे नहीं करनगे ते आपां कहिड़ा इत्थों पाकिस्तान चल जाणा आपां तां इत्थे बैठे हरविंदर सिंह जी जिहड़े SPD ने साडे जिले दे और इहदे विच IG साहब ने भी बड़ा अच्छा रोल प्ले किया मैं उन्हां दा मशहूर हाँ तुसीं एक वारी आण के माइक ते कह दिओ कि जिहड़े वी तुहाडे मसले कोई बहुत डिटेल च जाण दी लोड़ नहीं हैगी कि असीं शॉर्टली तुहानूं इन्हां मसलियां विच इंसाफ दे देंगे पब्लिक कमिटमेंट तुहाडी आजूगी ते असीं इस धरने नूं इस तों बाद हटा देंगे असीं कोई मुर्दाबाद नहीं करन आए असीं बिल्कुल जायज़ गल करन तों बाद इस धरने नूं इस तों बाद चक देंगे। सो तुहाडा सारिआं दा एक बार फिर बहुत बहुत धन्नवाद करदा बैठे रहो गल सारी कंप्लीट होण तों बाद आपां सारिआं ने इत्थों अलविदा जिहड़ा हैगा कहना वा एक बार मेरी बेनती प्रवान करो ते एक बार फतेह मैं तुहाडे नाल बाद सांझी करदा आओ जी SP साहब जरा जवाब दो भी फतेह यार चंग बिल्कुल इंसाफ मिलेगा पर मेरी एक होर बेनती है किसी होर मुकदमे में जो तुम कहते जायती वाली कोई नजर आती है तो कृपा करके साडा वो ध्यान से जाओ बहुत अच्छी गल सो जे मेरा प्रश्न है साफ सुथरा प्रशासन जरा सा काम है थैंक यू सो मच शुक्रिया SP साहब का एक मिनट बैठे हो जरूर। सो मैं एक बार तुहाडा सब का फिर बहुत धन्यवाद करदा वा और मैं कभी गैरवाजब ना काम किया वा और मैं फिर कहना चाहुंदा तुहाडे जरिए कि पंजाब की जिन्नों ब्यूरोक्रेसी आ जिहड़े उतले अफसर बैठे ने सारे वड्डे सीनियर वो मेरी बहुत रिस्पैक्ट करते हैं सारे पंजाब के लोग मेरे को काम करवाते हैं क्योंकि उन्होंने पता कि खैरे ने गलत काम कहना नहीं गा तो जुबान अच्छी ना गल करनी आ तो उन्होंने कोई बदकलामी नहीं करनी इसलिए मेरे काम होंगे। तो एक बार मैं सारे पुलिस प्रशासन का कपूरथला ते लोकल प्रशासन का इत्थे आने धन्यवाद करदा हुण छड्डो जकारा एक बारी बोले सो निहाल वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह।